प्रिय दर्शक मित्रों, नमस्कार। मैं भानु प्रकाश आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। मित्रों, आज हम निरंतर आने वाली खांसी को कैसे रोकें उसके बारे में चर्चा करते हैं। मित्रों, अगर आपकी खांसी नहीं रुक रही है तो एक चने के बराबर अदरक का टुकड़ा मुंह के अंदर डालें और उसे निरंतर चूसते रहें। रात्रि को सोने के वक्त 1 चम्मच शहद के साथ 1 चम्मच अदरक का रस मिलाकर पी लें। रात भर आराम रहेगा। धन्यवाद। स्वस्थ रहो, खुश रहो।